जैसा कि आप लोग जानते हैं, पिछली वीडियो में दिनेश भाई ने कमेंट किया था कि आपकी बॉलिंग कोई खास नहीं और जंप कोई खास नहीं, एक्शन भी कोई खास नहीं है। इस पर हमने सोचा कि काम किया जाए। इसीलिए इस वीडियो में हम आपको दिखाना चाहते हैं कि हमारी जो गलतियां जहां जहां हुई थीं, उस पर हम काम करते हुए आगे बढ़े हैं। क्योंकि हमें पता है कि अपने आप से गलतियां पता नहीं चलती हैं। कोई दूसरा कमेंट करेगा और देखेगा, तभी बताएगा कि आपकी गलती कहां हो रही है। इसी माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूं, आप हमारी जहां भी गलतियां हो रही है कमेंट में जरूर बताना।